बदला कभी पुराना नहीं होता। दरअसल ये बातें दो रशियन दोस्तों की जो हमेशा शिकार पे जाया करते थे। एक दिन ये शिकार पर गए तो उन्हें एक पोलर बियर दिखा। उनमें से एक ने पोलर बियर को गोली मार दी। गोली पोलर बियर को टांग में जाकर लगी, लेकिन कोई भी हड्डी नहीं टूटी थी। पोलर बियर पूरी तरह जख्मी हो गया था, लेकिन वहाँ से भाग गया। 4-5 दिन वो बहुत तकलीफ में था, ना ही कुछ खाया और ना ही कुछ पिया। वो कहते हैं ना, अंधेरे के बाद उजाला भी आता है। ऐसा ही कुछ इस बियर के साथ 7-8 दिन के बाद ये पूरी तरह ठीक हो गया। ऐसे ही 2 साल बीत गए। 2 साल के बाद वो दोस्त फिर से शिकार पर गए। उन्हें वही बियर दिखा। बियर ने गोली मारने वाले को पहचान लिया। बियर ने उस पर हमला कर दिया और उसे मार दिया। बियर ने सिर्फ गोली मारने वाले को मार दिया, उसके साथ साथ उसको कुछ भी नहीं किया और वहाँ से चुपचाप चला गया।